हाँ जी, तो आज हम लोग पहुँच गए हैं लखनऊ और यहाँ पे आप तो मतलब बात कर लो अगर गाड़ियों की तो आपको दिख रही है पीछे में बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, मतलब 30-40 की गाड़ी तो आराम से यहाँ पे लगी हुई है। तो मैंने ये प्लान किया है कि क्यों ना एक पूरी वीडियो मैं इसका बनाता हूँ और पार्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि कौन सी गाड़ी कितनी चली हुई है, कौन सी कैसी कंडीशन में और हमें कितने में मिल रही है। तो इस वजह से मैंने सोचा कि क्यों ना यार इस वीडियो को 4 पार्ट में मैं आपको दूँ। तो मतलब एक पार्ट आज अपलोड कर दूँ, फिर अगले पार्ट को एक दिन बाद करूँ, फिर अगले पार्ट को, फिर ऐसे करके मैं सोचा कि आपके लिए 4 पार्ट में वीडियोस को अपलोड करूँ तो आपको कारें दिख रही होंगी। तो अभी आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ फर्स्ट पार्ट जिसमें कि 7 गाड़ियों को मैं कवर करने वाला हूँ। तो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने पूरी गाड़ियों की डिटेल ले ली है और वो पूरा का पूरा डिटेल इस फ़ोन में है। तो अभी मैं एक एक करके आपको सारी गाड़ियों का डिटेल देने वाला हूँ। तो चलिए अभी शुरू करते हैं इस वीडियो को। हाँ जी, तो ये हमारी आज की पहली गाड़ी टाटा की नैनो जो कि है ग्रीन कलर की। तो चलिए एक बार बाहर से दिखाता हूँ मैं कि कैसी दिखती है ये गाड़ी। तो अगर आप इसे मार्केट में लेने जाओगे तो 2.5 से 3 लाख रुपए आपको पे करने पड़ेंगे। और अगर बात करें कि कौन से साल की गाड़ी है तो ये है हमारी 2013 की गाड़ी और आपको यहाँ पे मात्र पे करने पड़ेंगे यार 60,000 रुपीज़। तो 60,000 रुपीज़ में आप लेकर जा सकते हैं जो कि चली है मात्र 50,000 किलोमीटर। तो इसमें भी आप थोड़ा बहुत कम करा लेना। तो अगर आप सोचो तो 60,000 में अगर मिल जा रहा है तो इससे बेटर अब दिल क्या चाहिए यार। 60,000 में आप कार होगी आपके पास जिसमें यार बैठ कर आराम से आप घूम तो सकते हो ना। 60,000 में तो अब बाइक नहीं आती है, तो 60,000 में ये आ रहा है तो बहुत बड़ी बात है। तो ये बात होगी हमारी टाटा की नैनो की। चलिए नेक्स्ट गाड़ी की बात करते हैं और ये है हमारी मारुति सुजुकी की वैगन आर। तो चलिए बाहर से दिखाता हूँ मैं इस गाड़ी को। तो ये है हमारी वैगन आर 2013 की गाड़ी है और अगर मार्केट में आप लेने जाओगे तो 5 से 6 लाख आपको पे करना पड़ेगा। और अगर बात करें कि किलोमीटर कितनी ड्रीवन है तो 51,000 किलोमीटर ये चला हुआ है और भैया का आस्किंग प्राइस है इसके लिए 3 लाख रुपए और जो कि नेगोशिएबल है, तो आप थोड़ा बहुत कम करा सकते हो। तो ये बात होगी हमारी मारुति सुजुकी की वैगन आर की। तो चलिए नेक्स्ट गाड़ी की बात करते हैं हम लोग और ये है हमारी सिल्वर कलर की Hyundai i10। तो चलिए बाहर से एक बार देख लीजिए इस गाड़ी को आप। तो ये 2010 की गाड़ी है और अगर आप मार्केट में लेने जाओगे तो 5 से 6.5 लाख के बीच में आपको पे करना पड़ेगा। और अगर बात करें कि किलोमीटर ये कितनी ड्रिवन है तो ये 55,000 किलोमीटर ये चली हुई है ये गाड़ी। और भैया की आस्किंग प्राइस है इसके लिए 2,20,000 और वो नेगोशिएबल है, तो आप कम तो करा ही सकते हो थोड़ा। और ये है हमारी टाटा की सफारी। तो एक बार बाहर से देखिए कैसी दिख रही है ये गाड़ी। हमारी ये वाइट कलर की सफारी जो कि है 2014 की मॉडल। अगर मार्केट में आप लेने जाओगे तो 14 से 15 लाख रुपए आपको पे करने पड़ेंगे। और अगर मैं आपको बताऊं कि भैया ने क्या प्राइस कोडिंग किया तो आप भी सरप्राइज हो जाओगे क्योंकि यार इसका प्राइस कोडिंग किया गया 4,75,000 रुपये। मैंने पटना में एक वीडियो बनाया था तो वहाँ पे प्राइस कोडिंग था 6,75,000 रुपये और यहाँ पे 4,75,000 रुपये है और मतलब ऑलमोस्ट सेम कंडीशन में है। तो 2 लाख कम में आपको यहाँ मिल जाएंगे। 4,75,000 कोडिंग है, थोड़ा बहुत आप नेगोशिएट करा लेना। तो अगर मैं आपको बताऊं कि कितनी किलोमीटर चली है तो 78,000 किलोमीटर ये चली हुई है। 2014 की गाड़ी है,
सफारी स्ट्रॉम 12-14 लाख की गाड़ी है, आपको 4,75,000 में मिल रहा है, तो आप इसे अपना बना सकते हो 4,75,000 रुपये में। तो बात हो गई हमारी टाटा सफारी की, तो चलिए अभी नेक्स्ट गाड़ी की बात करते हैं। हाँ जी, फिर बारी आती है हमारी मारुति सुजुकी की स्विफ्ट की। तो चलिए मैं बाहर से दिखाता हूँ कैसी दिख रही है ये गाड़ी। हमारी ये वाइट कलर की स्विफ्ट 2013 का मॉडल है, और अगर मार्केट में आप लेने जाओगे तो आपको 8 लाख के अप्रॉक्स में पे करना पड़ेगा। और किलोमीटर की बात करें तो 54,000 किलोमीटर ये चला है, तो मात्र 54,000 किलोमीटर चला है। और अगर प्राइस की बात करें तो 4,15,000 भैया ने कोडिंग किया है इस गाड़ी के लिए, उसमें थोड़ा बहुत कम कराकर आप इसे परचेस कर सकते हो। तो ये बात हो गई हमारी वाइट कलर की स्विफ्ट की। तो चलिए नेक्स्ट गाड़ी की बात करते हैं हम लोग। और फिर बारी आती है हमारी ये होंडा सिटी की। तो चलिए मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ कि कैसी दिख रही है ये गाड़ी। हमारी ये होंडा सिटी जो कि है मरून कलर की, और अगर मार्केट में आप इसको ख़रीदने जाओगे तो 12 से 14 लाख रुपए के बीच में आपको पे करना पड़ेगा। और अगर बात करें कि कितनी किलोमीटर चली हुई है, तो ये चली है 1,10,000 किलोमीटर, और यहाँ पे इसका कोडिंग किया हो गया है 4,75,000 रुपये। तो 4,75,000 रुपये में आप इसे अपना बना सकते हो यार। मरून कलर की अच्छी कंडीशन में होंडा सिटी आप लेकर जा सकते हो। 4,75,000 भैया ने कोडिंग किया, उसमें भी आप थोड़ा बहुत कम करा लेना। और ये है हमारी आज की आखिरी गाड़ी रेनॉल्ट की क्विड। तो एक बार बाहर से देखिए कैसी दिख रही है ये गाड़ी। बात करें कि ये कब की गाड़ी है, तो ये 2016 की गाड़ी है। और अगर किलोमीटर की बात करें तो ये 40,000 किलोमीटर चला हुआ है। और भैया की आस्किंग प्राइस है इसके लिए 2,80,000 रुपये। तो भैया का आस्किंग प्राइस है 2,80,000 रुपये, और 2016 की गाड़ी है। तो अब 2,80,000 रुपये में आप थोड़ा बहुत कम कराकर इस रेड कलर की क्विड को लेकर जा सकते हो। और अगर एड्रेस की बात करें तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा विथ फ़ोन नंबर, ताकि आप कॉल करके भी इंक्वायरी ले सको। हाँ जी, तो कैसी लगी इस कार बाज़ार की पहली पार्ट? उम्मीद है अच्छी लगी होगी। और अच्छी लगी हो तो लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी आपको वीडियो। और हाँ, सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, क्योंकि इस कार मार्केट की और भी 3 पार्ट्स आने वाली है।